गुड मॉर्निंग एवरीवन। आज का ब्लॉग शुरू हो रहा है हमारा यहाँ पेट्रोल पंप से। आज की संडे राइड है हमारी पत्नीटॉप पे। तो जो साथ जा रहे हैं हम आपको बताएंगे कौन कौन हमारे साथ जा रहा है। सुबह सुबह रनिंग करवा दी यार इन्होंने। फ्लाईओवर के ऊपर पैदल चलना पड़ रहा है जिसके कारण 1 किलोमीटर पीछे गिर गया था ये। गाइस सुबह सुबह इन्होंने रनिंग करवा दी है मेरे से फ्लाईओवर के ऊपर। ये देखो ऐसे ऐसे लोग भी होते हैं जिनको अपने ग्लव्स की नहीं होश रहती। क्या बनेगा यार आपका? अभी आपने पत्नीटॉप पहुंचना है। मेरा नहीं था भाई, मेरा नहीं था। ये बंदे अभी ग्लव्स पहनना शुरू कर गए हैं और रास्ता भी मेरे ख्याल से 20 किलोमीटर भी है। 20 मीटर हुआ। गाइस ये हमारी मंडली, ये हमारे राज भैया और ये हमारे इमरान भैया ये हमारे गुल्लू भैया, ये हमारे ब्याह वाले मुंडे, पहचान तो लिया होगा। ये हमारे एडवोकेट साहब निखिल जोजड़ा। और ये हमारे एक और एडवोकेट साहब कुशल। अभी तक आपको सिंगल लड़कियों का डीएम नहीं आया। क्या सकने यार फिर। चलो कोई बात। कोशिश करा करो कि एक लाइन तो गाइस हमारा पहला स्टॉप आ गया और बंदे हमारे अभी पीछे हैं। बड़े स्लो चलते हैं यार वो। नहीं ठीक ही चलते हैं चले। ये आ गए हमारे वकील महकमा। भाई वो 2 भाई कहाँ पे रह गए? कौन से 2 भाई? वो जो एक है जिसकी नई नई शादी हुई है वो दोनों हनीमून पे आ रखे हैं आज। ये आ गए हमारे। क्या चक्कर है भाई, इतनी तेज क्यों आ रहे हो? क्या चक्कर है, इतनी तेज क्यों आ रहे हो? कहाँ फंस गए थे? मैं सुना था जाम में फंस गए थे। रास्ते निखिल इधर से ये शॉट ले रहा, बाल गंदे आ रहे हैं अभी। ओके। ये यहाँ पे थोड़ी सी प्रॉब्लम पड़ गई है। ये जो हमारे एडवोकेट हैं 2, इनके मोटरसाइकिल की ब्रेक नहीं लग रही। ये निकल गए थे कल्ले पत्नीटॉप। मैंने पूछा क्या जितनी जल्दी क्यों जा रहे? कहते भैया जाना क्या, ब्रेक ही लग रही। ऑटो डालेंगे ब्रेक पे पैर तो रखना ही नहीं, कम ब्रेक है थोड़ी है। कम ब्रेक है ना थोड़ी है। गड़बड़ा निकल कुछ है, बड़ा गड़बड़ा। मेरे पास से निकल रहे हैं ना, ऐसा कहते नहीं है। निखिल क्या यार बिना ब्रेक होंगे? आपको पता है अगर आपको पता है आपने पत्नीटॉप जाना है। ये देखो कंपनी रॉयल एनफील्ड, ब्रेक टाइट करनी है पर वो जो नट है उसके लिए कुछ चाबी नहीं है। अब बंदा क्या मुंह से टाइट करे उसको? नहीं है भाई। 1 hour later. तो भाई 117 किलोमीटर राइड करने के बाद फाइनली हम पत्नीटॉप पहुंच गए हैं। पहुंचे फिलहाल अभी हम दोनों ही हैं, बाकी 4 पता नहीं कहाँ पीछे रह गए हैं। क्योंकि जाम बहुत ज़्यादा लगा हुआ है यार, उस कारण अभी हम 2 पहले पहुंच गए हैं, बाकी 4 अभी पता नहीं कब आते हैं कब पहुंचते हैं। गाइस पत्नीटॉप से बाहर आ गए हम, सनासर की तरफ जा रहे हैं। सब खत्म। ये हमारी मंडली है। वहीं वापस आना ना। ट्रैफिक बहुत ज़्यादा है यार, बहुत ज़्यादा ट्रैफिक है। भैया जी आपकी नई नई शादी हुई है, आप आसपास चलो। आप गिर गए ना। गाइस गाड़ियाँ फंस चुकी हैं बड़ी बुरी तरह से। अभी 1 सेकंड पहले बचे कौन? अंडे अंडे गिरने वाले थे। अंडे रुक जा, रुक
कुशल ना कर काली पुत्र ना कर, नहीं तो आ काम हो जाना जाना कारां च आना अखबारां च। गाइस नत्था टॉप पहुंच गए हैं, लेकिन इनकी मर्जी नहीं है यहाँ पे भी रुकने की। अब ये कह रहे हैं हम सनासर जाके ही रुकेंगे। अब आराम से रखो, आराम से आराम। कहाँ आ गए हम? हम आगे स्विट्जरलैंड। गाइस बर्फ ही बर्फ, इतनी बर्फ कि क्या बताएं कितनी बर्फ। हमारे कुशल जी की यहाँ पे ड्राइविंग टेस्ट होगी अभी, और वहाँ पे पीछे गिर गए। ब्रेक मार ब्रेक मार। कौन गिरा? गाइस पीछे सीन हो गया है। ओ वाओ, क्या बात है, क्या बात है, क्या बात है। राजवी अभी तो शुरुआत है, आप स्टार्टिंग में गिरने लग पड़े हो। अभी आप कह रहे हो आपने टॉप तक जाना है। ओए वो दो भाई कहाँ पे है? रह गए पीछे, कहने नहीं आना। गाइस उन दोनों को कोई पता नहीं है कहाँ पे हूँ। डरना नहीं है, चलो। डरना नहीं है। आप और यहाँ पे हम पहाड़ों के बीच, और यहाँ पे बर्फ ही बर्फ। तेरे पास अंडे हैं खाने वाले? खाने वाले, हाँ ठीक वो है अंडे, वो है। तू पैदल जाएगा, पैदल। तू बाइक पे नहीं बैठेगा। यार सेंटर पट्टी ला ली मुझे। ना काम ब्रेक वाला करना ही नहीं है। ओ भाई कम ब्रेक वाला नहीं है। ਤੇ ਪੈਰ ਤਾਂ ਰੱਖਣਾ ਹੀ ਨਹੀਂ, ਗਮ ਬ੍ਰੇਕ ਵਾਲਾ ਥੋੜੀ ਆ। ਇੱਧਰ ਕੀ ਲਿਖਿਆ? ਨੋ ਬ੍ਰੇਕਸ, ਬ੍ਰੇਕਾਂ ਫੇਲ। ਇੱਥੇ ਫੇਲ ਚੱਲਣੀ ਹੈ। गाइस यहाँ पे हमें कौन मिला है? श्रुति यहाँ पे हमें बर्फ के बीच में मिली है श्रुति। भाई सनासर पहुंच गए इस टाइम हम। जिंदगी के 22 साल वेट करने के बाद जाके अभी हमें कहीं बर्फ मिली है। और यहाँ पे हमारा गुल्लू। निखिल अब तेरी बारी, चल निखिल, चल शाबाश। टुआ देना उसका। निखिल चल शाबाश चल। फिर मैं आता हूँ पीछे से, चल। प्लस 2 गाइस अब मेरी टर्न है, और ये ओ भाई सेंड करी आज। यहाँ पे अब राजवीर की टर्न आ गई है। फिर जा रहा है। ऊपर आ गया। हम फिर से आगे। ड्राइवर पहले डांस हो गाना लगो। कहाँ? चलो जय बजरंगबली। यहाँ चलना बहुत मुश्किल हो गया, टायर पूरे बीच में घुसे जा रहे हैं। नहीं कच्ची। हम लोगों ने बैठना इधर है। और नहीं प्लेन है, अपना जगह दिखा के। ये हम इस टाइम सनासर पहुंच गए हुए हैं, और इस टाइम हमारा लंच की तैयारी हो रही है। बहुत तगड़ी। और मैं बना रहा हूँ एक दीवार जिससे हवा रुके और हमारी मशाल जल जाए, ताकि हम और कुकिंग हम कर बनाएंगे ऑमलेट। ठीक है, हाथ में जम गए यार, बर्फ है ऐसे जैसे फ्रिज वाली बर्फ होती है, उससे ज्यादा बना गए। राइवा बर्फ ही और होती कुछ है। करो यार जिससे कटे, कोई पत्थर वत्थर ले आओ। कल तक तो सोए पैर निशान कितने एड़े ਅਸੀਂ ਹੋ ਕੇ ਆਏ ਆ। मैं केड़ा डिस्कवरी वाला कौन है वो? बेयर गिल्स मैं दस रहा तुम्हें, ये मुझे लग रहा है कुछ। नहीं, राजवीर बेयर गिल्स ही लग रहे नहीं एक साइड से। जैकेट भी वैसे ही डालता है। How you feeling right here? बहुत ठंडी। यार
दो कुछ है लंच टाइम आ गया हमारा और ये हमारे एडवोकेट साहब हमारे शेफ भी हैं आजकल। सर क्या बन रहा है लंच में? क्या क्या और क्या क्या मिलेगा सर? ब्रेड मिलेगा आपको, ब्राउन ब्रेड, और एंड देन नथिंग। नथिंग? आपको चूटे मिलेंगे बाइक पे। चूटे मिलेंगे सर? वो सुबह से चूटे ले रहे हैं, 4 घंटे हो गए हैं, बड़ी मुश्किल से पहुंचे हैं यहाँ। चूटे लो। रात में आपने क्या खाया? कलाड़ी कुलचा खा था आपने? सर कलाड़ी कुलचे खाने से कुत्ते जी डोंग दे रहा गिद्दड़। ओहो मैंने सोचा तेरी तरह होगा। मैं सोचा तेरी तरह होनी है लोमड़ी। सीरियस गल है। और इसी के साथ हमारे अंडे तैयार हो रहे हैं। अंडे नहीं, अंडे तैयार ही हैं, ऑमलेट बन रहे हैं। जल्दी डाल, तेल जल गया हुआ है। डाल दे डाल दे। इसमें डालेंगे 2 ब्रेड। खा दूं मैं अंडे साल्ट बे। गाइस हमारा काम इतना ही था। अब हमने शेफ एडवोकेट निखिल जोजड़ा को सौंप दिया ये सारा काम। निखिल जी आपने ये क्या कर दिया मेरे? आपका ऑमलेट बड़ा सही बनेगा, टेंशन नहीं लो आप। रोशन भाई हमारे साथ साथ हमें भी खिलाई जा रहे हैं, बहुत अच्छी बात है। अड्डे राज भाई ये गलत बात है। ओ यार ओ बड़ी गलत बात है। हाले तो पुजरो ना ऊपर। आहो पैदल जाओ ना। क्या मस्त जोक मार रहे बाबा। गाइस जिस फ्राइंग पैन में ये ऑमलेट बने हैं वो तोड़ दिया गया है। निखिल बताना। नहीं गर्म नहीं था। निखिल फ्राई पैन दिखाना। इधर हाथ लगा। ये गरम था। ये क्या हो गया? नहीं क्या, सॉरी मन्नू। जब आपने फ्राई पैन लिया था क्या आपको गाइडलाइन दी गई थी? हमें कहा ये था मुझे सतीश ने दिया था, उसने बोला था कि देखना इस पे स्क्रैच ना है। तो स्क्रैच कोई नहीं है। स्क्रैच तो है नहीं। तभी मैं बोल रहा हूँ टूटने की बात थोड़ी हुई थी, बात स्क्रैच की हुई थी ना, बात बात स्क्रैच की हुई थी, तोड़ने ताड़ने की नहीं हुई थी। हाँ तो कोई नहीं। 1 पीस में मिला है, 2 पीस में वापस दे देंगे। काफी मशक्कत करने के बाद फाइनली राय भैया से उनका इग्लू राय भैया इग्लू है या स्नोमैन है? स्नोमैन। ये गुगलू है। गुगलू है यार। फाइनली हमारा गुगलू तैयार है। आई लव हिम। क्या क्वेश्चन क्या हुआ इसकी बाजू को? कुपोषण का शिकार है। कुपोषण का शिकार है इसकी एक बाजू। नहीं उसे बर्फ ही नहीं उसे जिंदगी में पहली बार बर्फ देखी है और इनसे कंट्रोल नहीं हो रहा है। गोले चला रहे हैं निखिल, जवाबी कार्रवाई करनी चाहिए तेरे को। चल जवाबी हमला। नहीं आता है, लग दिया कैसे कर रहा है? और यहाँ पे राज भैया अपनी प्रमोशन करवाते हुए। भाई ऐसे ही होता है। ऐसे ही होता है। हाँ भाई मिले हैं, उनका फोन डेड था, फोन चार्ज लगाया। ये मान नहीं रहे आप 4 टाइम मिस्टर इंडिया। दिखाओ जरा। भाई मैं कुछ ऐसा दिखता हूँ बिना कपड़ों के। लेकिन किसी ने मेरे पैरों के उसने पहले नीचे देखा भाई ने, फिर ऊपर देखा मेरे को। ओ भाई थोड़ा मतलब बाल बढ़ा रही है ना तो। नहीं नीचे वाइट नहीं। झारखंड से हो? झारखंड कहाँ से? धनबाद। वो मनिया ओ वो मनिया ओ। बिहार के लाला। नहीं तुम दोनों क्या कर रहे हो नीचे हैं? मैं क्या था ये अल्लाह की स्वाग है बेबी। 3-4 घंटे बर्फ में खेलने के बाद हालत पतली हो गई है। शूज़ पूरे गिले हैं, सॉक्स पूरी गिली है, कपड़े पूरे गिले हैं। अब लग रही है ठंड बहुत ज़बरदस्त। ये देखो ये देखो। तो गाइस शाम के बज गए 5, वापस जाने का टाइम आ गया। हमारा पैकअप हो रहा है इस टाइम, जितना भी गंद वगैरह हमने डाला है। सूरज भी ऑलमोस्ट डूब ही गया। बड़ा अच्छा एक्सपीरियंस रहा, लाइफ का पहला एक्सपीरियंस था स्नो में। शाम का टाइम है, ठंड कुछ ज़्यादा ही होगी इस टाइम। अभी निकलेंगे यहाँ से, फिर देखते हैं रास्ते में कहीं रात को डिनर के टाइम रुकेंगे, शायद उधमपुर रुकेंगे। भैया का कोई फ्रेंड है वहाँ पे, उनके रेस्टोरेंट में रुकेंगे। उसके बाद ऑलमोस्ट कोई 10-11 बजे तक ही पहुँचेंगे घर पे। गाइस क्या हाल है आपके पैरों का?
भाई पैर इस टाइम ठंडे हो चुके हैं, ठंडे हो चुके हैं बहुत ज्यादा। बहुत ज़्यादा। ठंड काफ़ी ज़्यादा हो गई ना इस टाइम। बहुत ज्यादा हो गई इस टाइम। पैकअप टाइम अब। देखो कैसे कैसे बैठे हुए हैं ये रोड पे, कोई शर्म ही नहीं है इनको। कार बार एक ही काम माने हो। और क्या है, गाड़ी कोई आनी तो है नहीं। वो देख, एक और बैठ गया पीछे। गाड़ियां हमारी हो रही हैं गर्म, बंदे हो गए हैं ठंडे। कुशल जी गाड़ी गर्म हो रही है। जरा भी सिखाएंगे अभी गाड़ी गर्म करके। आप ठंडे हो गए हो। बड़े 6 hours later. फाइनली जब पहुंच गए हैं हम। तो 11:40 पे पहुंच गए हम अपने में भी स्टॉप पर, लास्ट स्टॉप पे। आज का ट्रिप खत्म है। नेक्स्ट टाइम अगर भगवान ने चाहा तो दोबारा बनाएंगे। तो लाइक करें, सब्सक्राइब करें और कपड़े सुखाएं हमारे। बाय कुशल, बाय बाय रोशन, ओके भाई, बाय बाय निखिल, बाय बाय गाइस, बाय बाय।